जी, तो आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे सोलिस्टन KTL ऑन ग्रिड की। ये इसका मॉडल नंबर है। ओपन करें इसको। ये इसके साथ मैनुअल आती है इसकी, और ये ब्रैकेट है किसके साथ। ये इसकी वाईफाई डोंगल है, और ये इसके कनेक्टर है, और ये इसके MC फॉरवर्ड है। इसको उठाओ। ये इन्वर्टर है।